ये हमारे पास यामा की साउंड बार है। ये इसका फ्रंट व्यू है और ये इसका टॉप व्यू है। इसके ऊपर जितने भी बटन्स हैं ये सारे टच कंट्रोल हैं। इसके ऊपर स्टेटस का बटन है, HDMI, टीवी, ब्लूटूथ, नेट, सराउंड, क्लियर वॉइस एंड इसको सब ऊपर के साथ कनेक्ट करने के लिए वाईफाई का भी फंक्शन मौजूद है। और जो सबसे अच्छी इसमें खसूसियत है वो ये है कि इसके अंदर अलेक्सा बिल्ट इन है, जिसके ज़रिए आप लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के ज़रिए आप काफ़ी फंक्शंस अलेक्सा के ज़रिए परफॉर्म कर सकते हैं। अगर हम इसको बैक साइड से देखते हैं तो यहाँ पर हमें कुछ इस तरह का व्यू नज़र आता है। यहाँ पर इसको पावर ऑन करने के लिए जैक दिया गया और ये इसकी पावर केबल है। यहाँ पर जो इसको सप्लाई रिक्वायर्ड है ये 220 वोल्ट रिक्वायर्ड है। ये इसके ऊपर जो इसकी स्पेसिफिकेशन है, यामा की मॉडल नंबर, इसकी पावर रेटिंग वगैरह ये लिखी गई है। यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर जो हमें इसकी पोर्ट्स मिलती हैं, इसमें हमें एक HDMI इन मिलती है, एक HDMI आउट ARC की ऑप्शन जो कि लेटेस्ट है, माशाल्लाह से काफ़ी ज़बरदस्त है, वो भी इसमें मौजूद है। और इसके लिए एक अच्छी खसूसियत ये भी है कि आप जितनी भी साउंड बार देखेंगे उसमें आपको लैन की ऑप्शन बहुत रेयर ही मिलेगी, लेकिन इसमें उन्होंने लैन की ऑप्शन भी दी है। इसके अलावा यहाँ ऑप्टिकल की ऑप्शन मौजूद है। मैंने इसको LED के साथ ऑप्टिकल केबल के ज़रिए कनेक्ट किया है। और यहाँ पर अगर आप USB यूज़ करना चाहें या इसका सॉफ्टवेयर अपडेट करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। चलिए हम इसको LED के साथ कनेक्ट करते हैं। यहाँ पर इसकी जो स्पेसिफिकेशन है वो भी मौजूद हैं। इसमें ब्लूटूथ है, डॉल्बी डिजिटल है, DTS-X है, HDMI है, वाईफाई इसके अंदर बिल्ट इन है। इस साउंड बार की एक अच्छी खसूसियत ये है कि जितने भी फंक्शन हैं ये सारे साउंड बार में मौजूद हैं, जबकि इसके साथ जो सब वूफर है वो वायरलेस सब वूफर है और वो सिर्फ सब वूफर है, जबकि सारे फंक्शन जो हैं वो इस साउंड बार के अंदर दिए गए हैं। चलिए हम इसको पावर ऑन करते हैं। यहाँ पर हम साउंड बार को LED के साथ कनेक्ट करने के लिए जो टेक्निक इस्तेमाल कर रहे हैं वो है ऑप्टिकल केबल। ऑप्टिकल केबल की एक तो ऑप्शन आपकी साउंड बार और LED टीवी दोनों में मौजूद होना ज़रूरी है। ये देखिए यहाँ पर हमने इसका जो जैक है, यहाँ पर ऑप्टिकल का जैक मौजूद है और ये ऑप्टिकल केबल है। इसका एक एंड आप जो है वो यहाँ ऑप्टिकल इनपुट में लगा देंगे एंड इसका जो दूसरा एंड है ऑप्टिकल केबल का वो हम LED की बैक साइड पर लगा देंगे।